Yes, very good morning to all of you. Chaliye. So we are doing exercise 10.3. I think up to fourth question we have finished. Fifth question is to be started. So let us start with question number 5. Exercise 12.3. Fifth question is, from each corner of a square of side 4 cm, there is a square. Let us name it as ABCD. Each side of the square, it is given to be 4 cm. Each side of the square, it is given to be 4 cm. And he says, quadrant of radius 1 cm, it's been, write it side by side, get ready to do it, right? So, from the corners, the quadrant of the circle of radius 1 cm each have been cutted like this. These are the quadrant of the circles having radius 1 cm. They have been cutted from the figure. And moreover, one circle of diameter 2 cm from the center is also being cut. This much portion has been cut from the figure and this much is left. So, the question is, find the area of the shaded portion. You see, out of this square, very easy, square ke area mein se, hamein 4 quadrants minus karne. Each quadrant is having the area 1 by 4 pi r square. And one circle is to be deducted from the center. And what is the radius diameter of the circle? Pi r square. What is the diameter of the circle? It is given to be 2 cm in the book. Okay? So, aapne sabse pehle likha hai side of square. Side of square is 4. Radius of each quadrant. Small r, let us take it to small r, 1 cm. Diameter of the circle, 2 cm. Therefore, radius, what is the capital R? Let us make the distinction between these two. कैपिटल आर इज 1 सेंटीमीटर डाइमेंशंस पहले लिख लिया करो जो जो आपके पास फिगर्स अवेलेबल है राइट देयर डाइमेंशंस इन स्टार्टिंग राइट डाउन एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन दिस इज इक्वल टू एरिया ऑफ स्क्वायर राइट माइनस दो चीजों का एरिया माइनस होगा उनको प्लस करके होगी माइनस area of 4 quadrants plus area of circle. जो चीजें कटी हुई हैं उनको मैंने प्लस कर दिया और बड़े हुए से माइनस कर दिया. Area of the square is side square formula minus area of 4 quadrant. What is area of each quadrant? 1 by 4 into pi r square and 4 quadrants multiply by 4. Plus area of circle. This is pi. Don't get confused. Don't take it to be small r as I'm taking the radius of the circle to be capital R. Otherwise, the calculation will be wrong if you're taking same r to be given. Right? So, chalo, humne isko yahan se nikala hai. That's why I'm taking it differently. Side square. This is 4 square minus. Minus 20 कितनी वाली दी है पाई
17 by 7 into 2. So this is equal to 16 minus 44 by 7. Let us solve 44. This is 16 minus 44 over 7. 7 and 6, this is 112 minus 44. अब मैं आपको नहीं कहूंगी कि इसको डेसिमल में चेंज करो या ना करो, बिकॉज एमसीक्यूज आ रहे हैं, इधर एमसीक्यूज ऑप्शंस आ रहे हैं टर्म्स ऑफ फ्रैक्शंस, देन यू कैन सी अकॉर्डिंगली, एंड इफ इट इज इन डेसिमल्स देन यू कैन सी अकॉर्डिंगली, राइट? इधर से नोट कर लिया, साइड बाय साइड किया करो, ये तो पढ़ाते हैं बच्चे साइड बाय साइड ही नोट करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 6, सिक्स्थ क्वेश्चन बच्चे क्वाइट। There is a circular cover of radius 32 centimeters. एक सर्कुलर टेबल कवर है, उसका रेडियस हमें 32 सेंटीमीटर गिवन है। डिजाइन इज फॉर्म लीविंग एन इक्विलेटरल ट्राइंगल इन बिटवीन, सर्कल के बीचों बीच एक इक्विलेटरल ट्राइंगल छोड़ते हुए साइड पे कवर की डिजाइनिंग होती है। डिजाइनिंग ऑफ द कवर इज लाइक दिस। He says, find the area of the design. We want to find the area of the design. Now, there are many ways to find the area of this design. One way is, let us take O to be the center of the circle. As it is circumcircle, आप देखोगे triangle जिसके अंदर हो, circle बाहर हो, उसको बोलते हैं circumcircle. और अगर triangle बाहर हो, तो circle अंदर उसको बोलते हैं in circle. ठीक है, ये in circle है, ये क्या है? सर्कम सर्कल, सर्कम फ्रेंस उसका टच कर रहा है ट्रायंगल को, सर्कम सर्कल, और यहाँ पे क्योंकि सर्कल अंदर है, दिस इज इन सर्कल ऑफ द ट्रायंगल। नाउ वी वांट टू फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन। अब शेडेड रीजन का जो एरिया है उसको फाइंड करने के यू कैन हैव टू थ्री मेथड्स। फर्स्टली आई विल एक्सप्लेन वर्बली एंड देन आई विल टेल यू कि कौन सा आपको बेस्ट लगता है वही करवा दूं। या तो आप क्या करो, ये जो रेडियस हमें गिवन है, ये जो इसका नाम रख लेते हैं एबीसी, पहले वैसे तो देखा जाए तो ये तीनों सेगमेंट्स हैं सर्कल के, है ना, थ्री आर आइडेंटिकल सेगमेंट्स ऑफ द सर्कल। या तो आप इससे इसको यहाँ पे ऐसे मार्क करके इस सेगमेंट का एरिया निकाल लो, रेडियस कितनी है, रेडियस ऑफ द सेगमेंट कितना है 32, एंड व्हाट इज दिस थीटा। अगर मैं सर्कल, हाँ नहीं, अगर मैं सेंटर के एंगल को इस तरह से तीन हिस्सों में डिवाइड कर दूं, सेंटर पे कितना एंगल होता है 360, फुल एंगल इज 360, तो ये 120 हो गया। तो आपके पास ये सेगमेंट बना जिसका रेडियस आपके पास है, रेडियस ऑफ द सर्कल दैट इज 32 एंड सेंटर एंगल इज 120। आपने सेगमेंट का एरिया निकाला, उसको 3 से मल्टीप्लाई कर दिया। ये सबसे ईजी तरीका है इसका। दूसरा मेथड बच्चे क्या करते हैं, पूरे सर्कल के एरिया में से इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर दो। बट इन दैट केस यू नीड टू फाइंड द साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, दैट इज लिटिल बिट डिफिकल्ट प्रोसीजर। कौन सा मेथड करना चाहोगे, सेगमेंट वाला ही कर लें? हाँ सेगमेंट वाला करते हैं, चलो। अदरवाइज आपको साइड फाइंड करनी पड़ेगी, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ, ट्रिग्नोमेट्री एंड लाइक दैट। चलो लिखते हैं पहले। हाँ जी, ऐसा नहीं कोई लिखता बेटा, राइट डाउन, वैसे भी हमें एमसीक्यू आने हैं बच्चे। ये क्या है, कोर्ड और आग के बीच के रीजन को क्या बोलते हैं, सेगमेंट। ये भी किसी ने बताना नहीं है कि ये सेगमेंट है कि सेक्टर, खुद जज करना पड़ेगा। राइट डाउन, लेट ओ बी द सर्कम सेंटर। हाँ जी, माइनर सेगमेंट है, सेगमेंट, दिस इज सेगमेंट
वन कोड एंड आर्क, याद आया? चलिए, यस। सो ओ बी द सर्कम सेंटर, सर्कम सेंटर मीन्स ऐसे सर्कल का सेंटर जो कि ट्राइंगल के बाहर बाहर है, ठीक है। सो हियर एंगल ए ओ बी इज इक्वल टू एंगल बी ओ सी इज इक्वल टू एंगल सी ओ ए इक्वल टू 360 ओवर 3, 120 डिग्री। एवरी एंगल एट द सेंटर इट कम्स आउट टू बी 120 डिग्री एंड रेडियस ओ ए ओ बी ओ सी सभी की वैल्यू कितनी दी हुई है 32 सेंटीमीटर। रेडियस इज आइडेंटिकल थ्रू आउट द सर्कल, इट रिमेन्स द सेम कॉन्स्टेंट, सो दैट्स वाई एम टेकिंग इट टू बी ओ ए इक्वल टू ओ बी इक्वल टू ओ सी इक्वल टू 32 सेंटीमीटर। Now, area of the shaded portion is equal to 3 times area of minor segment of R is equal to 30 and theta is equal to 120 degrees. 3 times area of minor segment with radius 70 radius 32 and theta 120 degree, right? So let us use the formula for the minor segment. Karthik, can you tell me the area of the minor segment's formula? R square pi theta upon 360 minus sine theta by 2 cos theta. Those who are sitting over here, some of them knows the formula very well and others just trying to make the lip sync with them. Jinko nahi aata tha, thoda thoda bol diya, kuch bhi bol diya, theek hai? Chaliye, values replace karo. This is 3 r square, that means radius 32 square, पाई, पाई कोई मेंशन तो नहीं है, 22 बाय 7, थीटा 120 360 माइनस साइन 120 ओवर 2 एंड कॉस 120 ओवर 2, सो दिस बिकम्स आई थिंक 1024, 32 का स्क्वायर, this is 22 over 21 minus sine 60 cos 60. So further equal to 3 into 1024, 22 over 21 sine 60 root 3 by 2 and cos 60 1 by 2. This becomes 3 into 1024, 22 over 21 minus root 3 over 4. Root 3 ki value di hui hai? Nahin. Theek. Chaliye. So let us take the LCM. ये 3 के टेबल पे कट हो गए, ये 4 के टेबल पे कटेगा, टू 88 माइनस 21 रूट 3 ओवर 7, चेक करो जरा आंसर, is it all okay? Question number 6 12.3, हाँ बस उसने उसको आगे अंदर ले जाके मल्टीप्लाई किया हुआ है,
256 को, अदरवाइज आंसर इज ऑल ओके. नाउ देखो, अब मैं आपको नहीं कहूंगी कि इसको अंदर जाके मल्टीप्लाई करो, जरूरी थे, ये भी आपके ऑप्शंस पे डिपेंड करेगा. अगर तो ऑप्शन में मल्टीप्लाई करके आंसर है, देन यू हैव टू टेक इट इनसाइड एंड गेट इट मल्टीप्लाई. इफ द आंसर इज हियर ओनली, हरजोत वांट्स टू से समथिंग. यस हरजोत. मैम जो हमने रिजल्ट लिखा था दैट AOB इज इक्वल टू AOC, उसको पहले प्रूव नहीं करेंगे कॉन्ग्रुएंसी से? बच्चे प्रूफ प्राप्त सब दे भाड़ में, MCQs हैं. हाँ जी हरजोत. मैम बट अगर रिजल्ट वेरीफाई नहीं हुआ? रिजल्ट वेरीफाइड ही होता है. सेंटर का एंगल जो है, जब हम इक्विलेटरल ट्रायंगल इनसाइड बन रहा है, कोई ट्रायंगल बन रहा है अंदर, तो सरकम सेंटर पे ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड होती है. आप देखो आंसर मेरा सेम आया जो पीछे आंसर दिया. आप दूसरे मेथड से भी निकालोगे, सेम ही आंसर आएगा. जो मैं दूसरा मेथड बोल रही थी, आंसर विल रिमेन द सेम. हरजोत आर यू सेटिस्फाइड और जस्ट यू आर टेकिंग इट ओके? चलो हरजोत कह रहा है कि वेरीफाई तो हुआ नहीं. आई एम जस्ट टेलिंग कि अभी वेरीफाई करने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज वी नीड टिक ऑप्शंस करेक्ट 1 2 3. ठीक है, जैसे हम पेपर में करते होते हैं. सक्षम कितना खुश हुआ, कहता है मैम ने बिल्कुल वही किया जो मैं करता हूँ, है ना भाई. चलिए यस, क्वेश्चन नंबर 7. Seventh question is ABCD is a square. With centers A, B, C and D, four circles are drawn. Four circles are drawn taking A as center, then taking B as center, D as center and then C as center. Taking A, B, C and D as center, four circles are drawn like this. Such that each circle touch externally two of the remaining circles. हर एक circle जो है दो circles को externally touch कर रहा है. ये इन दोनों को कर रहा है, ये इन दोनों को कर रहा है. This one is touching these two and so on. Find the area of the shaded region. अब बेटे एक चीज मैं बता दूं, दिस इज ऑल यू कैन से थ्रू कंस्ट्रक्शन. व्हेन यू विल कंस्ट्रक्ट सच काइंड ऑफ फिगर, यू विल सी दैट द सर्कल्स दैट यू आर ड्रॉइंग बाय टेकिंग वर्टिसेस ऑफ द स्क्वायर एज सेंटर, दीज सर्कल्स एंड दे आर टचेस एक्सटर्नली ईच अदर, तो इन सर्कल्स की ये प्रॉपर्टी होगी दैट दे विल बी हैविंग द रेडियस हाफ ऑफ द साइड ऑफ द स्क्वायर. हर एक सर्कल की रेडियस जो है half of the side of the square. हाँ, square की side given है, बस बात बन गई. तो बस फिर से वही आप कह सकते हो कि अगर ये verify नहीं हुआ, you construct it, you will definitely get it. Otherwise, no need to verify, just MCQs है. हाँ, half of radius होएगा. चलो हम लिखते हैं इसको. Write down side of the square. This is 14 centimeter. Prapreet and Vineet, you will not sit together from tomorrow. So many times I have seen you, you are turning back. Side of square. Is equal to 14 centimeter. Side of each circle, sorry, radius of each circle. Radius of each circle. This is equal to. Side over half, 7 centimeter. This will be the radius of each circle. Now, area of the shaded portion. Area of shaded portion. This is equals to area of square minus 4 times square ke area mein se ye nikalna hai 1 2 3 4. What are these 1 2 3 4? They are the quadrants of the circle. Minus 4 times quadrant of circle with r is equal to 7.
क्वाड्रेंट ऑफ सर्कल आर इक्वल टू 7, एरिया ऑफ स्क्वायर दिस इज साइड स्क्वायर माइनस 4, क्वाड्रेंट का एरिया 1 × 1/4 पाई आर स्क्वायर, साइड यू कैन टेक इट टू बी 14 सेंटीमीटर एज इट इज गिवन 14, 4 गेट कैंसिल, 22/7 इनटू आर स्क्वायर 7 स्क्वायर, 14 स्क्वायर इज इक्वल टू 196, 22/7 इनटू 49 दिस इज 7, 196 माइनस 154, 42 सेंटीमीटर स्क्वायर इज द आंसर फॉर द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन. क्वेश्चन नंबर 8, एट्थ क्वेश्चन. हां जी, एनीथिंग टू लाफ अबाउट विनीत कौर? आई एम आस्किंग यू, इज देयर एनीथिंग टू लाफ अबाउट? कुछ नहीं है तो फिर ना ही हंसे. चलिए, सो फिगर डिपिक्ट्स द रेसिंग ट्रैक हुज लेफ्ट एंड राइट एंड्स आर सेमी सर्कुलर. देखो जरा रेसिंग ट्रैक, यहां पे सर्कुलर, सेमी सर्कुलर रादर, दिस इज आवर रेसिंग ट्रैक. वेयर द पीपल आर रनिंग एंड डूइंग द रेस, द डिस्टेंस बिटवीन द टू इनर पैरेलल लाइन सेगमेंट्स इज गिवन टू बी 60 मीटर. You see that as far as the construction of this racing track is concerned, if you see in the daily life also, in constructing this racing track, these lines, they are to be parallel. Aise koi racing track dekha aapne? Nahi na? The lines, they are parallel. So the inner lines which are parallel, inke beech ka distance hume kitna diya hua hai? 60 meters. Distance between the inner edge of the racing track, this is given to be 60 meter. And they are 106 meter long. Aur inki length jo hai, this is given to be 106 meter. Inner track ki length 106 meter aur unke beech ka distance hume diya hua hai 60 meter. If the track is 10 meter wide, ट्रैक की जो विड्थ है वो 10 मीटर है, जहां से मर्जी देख लो इट विल रिमेन सेम. विड्थ ऑफ द ट्रैक इट इज गिवन टू बी 10 मीटर. विड्थ ऑफ द ट्रैक इज गिवन टू बी 10 मीटर. व्हाट वी वांट टू फाइंड, ही सेज फाइंड द डिस्टेंस अराउंड द ट्रैक अलोंग इट्स इनर एज एंड ऑल्सो द एरिया ऑफ द ट्रैक. सबसे पहले तो हमें इनर एज के अराउंड जो भी बाउंड्री बन रही है उसका डिस्टेंस फाइंड. यहाँ पे आ गई, हमने इनर एज के अराउंड की बाउंड्री का डिस्टेंस फाइंड करना है. देखना कुछ डिस्टेंस तो हमें पता ही है, लुक एट द बोर्ड, व्हाट इज पूरा डिस्टेंस हमारे पास है. मैं पहले राउंड कर देती हूँ पूरे डिस्टेंस. ये हमारा इनर एज की बाउंड्री का टोटल डिस्टेंस है. एग्री? ये मैंने जो कर्ल किया इसमें से दिस मच डिस्टेंस वी ऑल नो कितना 106. मोर ओवर दिस मच डिस्टेंस इज नोन 106. नाउ द क्वेश्चन इज दिस डिस्टेंसेस विच आर इन द फॉर्म ऑफ यू कैन से कर्व सर्कुलर, दिस वी हैव टू फाइंड. ये जो डिस्टेंसेस हैं ये हमें फाइंड करने हैं. और ये डिस्टेंसेस किस फॉर्म में है? सेमी सर्कल के फॉर्म में. और डिस्टेंस में क्या चीज काउंट होती है, एरिया या सर्कमफ्रेंस? अगर मुझे एक पार्क के अराउंड डिस्टेंस फाइंड करना है उसमें मैं एरिया काउंट करूंगी कि सर्कमफ्रेंस? लो जी, सर्कम एरिया तो मतलब पार्क के अंदर जाके जहां बच्चे खेलते हैं वो एरिया है, बाउंड्री इज सर्कमफ्रेंस. यानी कि एक तरह से
हमें सेमी सर्कल का ये वाला सर्कमफ्रेंस हाफ सेमी सर्कल है और इधर से ये भी हाफ सेमी सर्कल है। इन दोनों के सर्कमफ्रेंस को, दोनों आइडेंटिकल हैं, एक का निकाल के टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, 106 प्लस 106 प्लस दिस सर्कमफ्रेंस एंड दिस सर्कमफ्रेंस, फोर थिंग्स विल मेक द डिस्टेंस अराउंड द इनर एज। इज इट क्लियर? नाउ द थिंग इज, what is the radius of this circular track? Anyone? Diameter diya hua hai, Sajal is taking it rightly. What is diameter of this circular semicircular edge? 60. So radius kitna ho gaya? 30. Same is radius. Aa gaya radius. Nikal jayenge circumferences, ho jayenge add. Chaliye shuru karte hain. So write down diameter of each inner semicircular end, semicircular end is equal to 60. So radius is 60/2, that is 30. तो हमने जो inner side पे, बाहर वाली चीज को भी भूल जाओ, inner side पे जो हमारे circular end है उनका diameter, वहां से radius. So write down, therefore distance along the inner edge, distance along the inner edge, this is equal to, दो 160 106 add हुए आमने सामने वाले, ठीक है, plus two times, as they are identical I am taking it to be two times circumference of semicircular end, two times circumference of semicircular end, this becomes 212 in plus two times circumference of semicircle. Karthik, can you tell me pi r, because total circle ka circumference kya hota hai? 2 pi r, to semicircle ka kya hua? Pi r. So this is 212 plus 2, 22/7, and R is 30. Radius is 30 with us. So you can have it like 212 plus 44 into 30. 20/7. Further, this is equal to LCM 7. This is 408. देख लो इसको डेसिमल में अगर निकाला तो 400 क्या हो रहा है? अच्छा 400.57 सेंटीमीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर. You are having मतलब very good concentration. बस सिर्फ शरारतों में ध्यान है, otherwise you are very good at studies. Keshav Rikhi, we are talking about Keshav Rikhi from 10th B. चलिए. Next part is also find the area of the track. When I am talking about track, I should not look this much area. Track is where the people used to do walk. आपने देखा होगा मॉर्निंग वॉक जब लोग करते हैं, इस तरह से अंदर जो ग्रास होती है और यहाँ पे लोग जो है वो वॉक करते हैं, ठीक है ना, चक्कर लगाते हैं पूरी, यहाँ पे भी ऐसे ही. इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द एरिया, दैट मींस वी आर कंसीडरिंग दिस पार्ट ऑफ. अब देखना जरा ध्यान से, अगर मैं इतने हिस्से को ऐसे मार्क कर दूं और नीचे से ये वाला हिस्सा ऐसे मार्क कर दूं, तो यू डू एग्री विद मी that these two parts of the figure which I am marking above and below, they are in the form of rectangle. Do you agree? ये मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे कर देती हूँ ताकि आपको थोड़ा अंदाजा हो जाए. ऊपर भी rectangle है, नीचे भी rectangle है. What about the length of the rectangle? 106. What about the width? 10. क्योंकि track की width जो है वो 10 meter है. तो इतना area track का तो बड़ी आसानी से निकल जाएगा, rectangle प्लस रेक्टेंगल.
length and breadth are available to you. Now the thing is, how to find this much area and ye wala area. ये तो हमें पता ही है कि दोनों सेमी सर्कल्स हैं और आइडेंटिकल हैं. किसी एक का एरिया निकाल के टू से मल्टीप्लाई कर देंगे. नाउ द क्वेश्चन इज हाउ टू फाइंड द एरिया ऑफ दिस सेमी सर्कल. अभी मैं आपको एक चीज पूछना चाहूंगी. आपने सेवेंथ में सर्कुलर फिगर्स जब की थी तो आपको एरिया ऑफ द पार्ट का फॉर्मूला टीचर सिखाते होते. एनीवन नोज अबाउट द एरिया ऑफ द पार्ट. एरिया ऑफ आउटर सर्कल माइनस एरिया ऑफ इनर सर्कल. एरिया ऑफ आउटर सर्कल माइनस एरिया ऑफ इनर सर्कल. तो यानी कि फॉर्मूला बनेगा पाई कैपिटल आर स्क्वायर माइनस पाई स्मॉल आर स्क्वायर. ठीक है. और अगर सिर्फ इतना निकालना हो फिर क्या करोगे. हाफ पाई आर स्क्वायर माइनस हाफ पाई आर स्क्वायर यानी कि पाई आर स्क्वायर बाय टू पाई आर स्क्वायर बाय टू. Same concept I'm going to apply here. But for that, I need small r, that means radius of the inner circle, and capital R, that is radius of the outer circle. Chaliye, let us proceed. Write down. Yahan pe jo rectangles mark kiye na, inke name rakh lo. A, B, C, D. Aur isko bol do P, Q, R, S. Now write down. Capital R. Radius of outer semicircle. आपको याद होगा outer circle की radius find करने के लिए inner circle की radius में width क्या होगी. Add inner circle की radius हमारी 30 थी. Width for 10 है. This is 40. Take small r radius of inner semicircle. Inner semicircle that we have already discussed. This is 30. Now you will write area of the track. Area of the track. This is equal to area rectangle ABCD plus area. Rectangle PQRS नीचे वाला plus two times. अब two times होगा ये two times half pi capital R square minus half pi small r square. Hope it is clear to you that how I am taking half pi capital R square minus half pi small r square. ठीक है कार्तिक. ठीक है. ये सेमी सर्कल है तो half लगा. बाहर वाले का एरिया पाई आर स्क्वायर एंड इनर वाले का एरिया पाई स्मॉल हाफ पाई स्मॉल आर स्क्वायर दैट आई एम डूइंग. इट इज टू टाइम्स बिकॉज़ इट इज ऑन द बोथ साइड्स राइट. दिस वन यस. चलिए लेट अस प्रोसीड. एरिया ऑफ रेक्टेंगल एबीसीडी लेंथ इनटू ब्रेथ 106 इनटू 10. नीचे वाले का भी 106 इनटू 10 प्लस हाफ कॉमन ले लो इधर से पाई भी कॉमन ले लो एंड इनसाइड इट इज कैपिटल आर स्क्वायर माइनस स्मॉल आर स्क्वायर. दिस इज 1060 प्लस 1060 टू टू गेट कैंसिल्ड प्लस पाई कैपिटल आर स्क्वायर मींस 40 स्क्वायर माइनस 30 स्क्वायर 1600 माइनस 900 दैट विल बी 700. दिस इज 1060 1060 plus 22 by 7 into 700. This is 100. So you will be having two one two zero plus 2200. And it will be in centimeters unit. नहीं आर स्क्वायर मल्टीप्लाई मीटर स्क्वायर आएगा ना. स्क्वायर इन्वॉल्व है. ठीक है. सो हां जी वृंदा व्हाट डू यू वांट टू आस्क. चलिए हैंड डाउन. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर. सो विल कंटिन्यू टुमारो.